अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा इन्फिनिक्स और 12 प्ले का FRP बाईपास। बिल्कुल सिंपल और इजी सा मेथड है। आपने बिल्कुल मेरे स्टेप्स को फॉलो करते रहना है, आपका FRP बाईपास अनलॉक हो जाएगा। आपने सबसे पहले अपना वाईफाई कनेक्ट करना है। जो भी आपका अपना वाईफाई आप कनेक्ट करें। यहाँ पे वाईफाई कनेक्ट होने के बाद इधर से ऑटोमेटिकली नेक्स्ट हो जाएगा। ये हमारे पास नेक्स्ट हो चुका है। इधर से इसकी परमिशंस को अलाउ करके नेक्स्ट कर दें। इधर से नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे ये थोड़ा सा टाइम लेगा आपके पास, तकरीबन 2 मिनट ले सकता है, 2 से 3 मिनट ले सकता है यहाँ पे ये। हमारे पास यहाँ से नेक्स्ट हो चुका है। जस्ट अ फ्यू मोमेंट्स ऊपर लिखा आ रहा है आपके पास। ये इधर इसको डू नोट कॉपी करना है। डू नोट कॉपी करने के बाद आपने यहाँ पे हमारे पास आएगा जहाँ पे हमने लॉक लगाना है। लॉक हमें याद नहीं है, आप इधर से नीचे इसको कर दें, गूगल अकाउंट की तरफ जाएं। गूगल अकाउंट भी हमें याद नहीं है, अगर आपको याद नहीं है उसका भी सोल्यूशन है हमारे पास, मैं आपको करके दिखाऊँगा। ये आ गया, हमारे पास जीमेल लगी हुई है, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे ये हमारे पास जीमेल लगी हुई है। इधर आपने गो बैक टू होम स्क्रीन की तरफ जाएँ आप। इधर मैं चेक करा देता हूँ कि माइक मेथड भी नॉट वर्किंग है इसमें। पहले आपको चेक करा देता हूँ, माइक मेथड नॉट वर्किंग है, डू नॉट अलाउ। अब आप देख सकते हैं माइक मेथड नॉट वर्किंग। बैक आए यहाँ से, इसके आपके नेट के साथ ही लगा होगा। इसमें आपने नियर बडी पे क्लिक करना है। टर्न ऑन करें इसको। टर्न ऑन करने के बाद नीचे एक लिंक है, उस पर क्लिक कर दें। लिंक पर क्लिक करने के बाद इस तरह आएगा, आपने स्क्रॉल अप करना है और नीचे फर्स्ट लिंक पर क्लिक कर दें। इसको स्क्रॉल डाउन करें, ब्लूटूथ और लोकेशन पर क्लिक करें। इधर आपने लोकेशन पर क्लिक कर देना है। लोकेशन पर क्लिक करने के बाद इधर आपने यूट्यूब पर क्लिक करना है। आपके पास वीडियो जो सी है, इधर से आपने इसको यूट्यूब को ओपन कर लेना है। ऊपर लिंक पर क्लिक करके यूट्यूब को ओपन कर लेना है। यूट्यूब हमारे पास ओपन हो चुका है। इधर आपने सबसे ऊपर वाले कॉर्नर पर जाना है और सेटिंग्स पर क्लिक कर देना है। इधर अबाउट में जाके गूगल यूट्यूब टर्म्स ऑफ सर्विस, क्रोम ओपन हो चुका है हमारे पास। इसको नो थैंक्स करके आपने इधर सर्च कर लेना है विनरम बाईपास, VNROM बाईपास। इधर विनरम बाईपास हमने सर्च कर लिया। सबसे पहले आपने लिंक पर क्लिक कर देना है, ओपन कर लेना है लिंक को। लिंक ओपन करने के बाद इधर आपने सेटिंग ओपन कर लेनी है। सेटिंग में चल जाना है। सेटिंग में आ गए हैं। इधर से आपने सबसे पहले जाना है स्पेशल फंक्शंस में, उसके बाद एक्सेसिबिलिटी और उसके बाद एक्सेसिबिलिटी मेन्यू में। एक्सेसिबिलिटी मेन्यू को हमने ऑन कर लेना है। ये हमारे पास अलाउ करें, इसको सेव कर लें। अलाउ हमारे पास गोट इट मतलब ऑन हो चुका है। ये हमारे पास आ चुका है। एक्सेसिबिलिटी मेन्यू हमारे पास ऑन हो गई है। इधर से आपने बैक जाना है और ऐप्स मैनेजमेंट में जाना है। ऐप मैनेजमेंट को ओपन करें। ये हमारे पास ऐप मैनेजमेंट, इधर ऐप लिस्ट पर क्लिक करें और इधर से आपने फोर्स स्टॉप कर लेना है एंड्रॉयड सेटअप को।
और गूगल प्ले सर्विस को डिसेबल और फोर्स स्टॉप करना है आपने। गूगल प्ले सर्विस को डिसेबल कर लिया, फोर्स स्टॉप भी कर लिया। इधर से अब आपने बैक जाना है होम स्क्रीन पर। होम स्क्रीन पर आपने बैक चल जाना है। ये हम आ चुके हैं। लैंग्वेज आपने अपनी इंग्लिश सेलेक्ट कर लेनी है। इधर से नेक्स्ट कर दें। पाकिस्तान अपनी कंट्री सेलेक्ट कर लें। सिम कार्ड हमने नहीं डाली हुई, नेक्स्ट करें। इसको भी नेक्स्ट कर दें। इसको डू नोट कॉपी करना है आपने। इधर से डू नोट कॉपी करने के बाद ये इसी तरह आता रहेगा। आपने ये जो एक्सेसिबिलिटी मेन्यू ओपन किया था इस पर क्लिक करना है और ऊपर असिस्टेंट पर क्लिक करना है। बार बार आपने कोशिश करते रहना, हो जाएगा। ये आपके पास नीचे सेटिंग लिखा हुआ आएगा, उस पर क्लिक करना है आपने। हमारे पास सेटिंग आ गई। इसको डिसेबल था वो अनेबल कर दिया। गूगल प्ले सर्विस को अनेबल करना है, बस एक दफ़ा बैक करना है आपने। हमारे पास डन हो गया है। गूगल हमारी आईडी ख़त्म हो चुकी है। अब आपने ये चंद एक परमिशन है, इनको अलाउ करके नेक्स्ट कर देना है। आपको मैं दिखा देता हूँ। हमारा मोबाइल भी यहाँ पे ऑन हो जाएगा। अभी नेक्स्ट कर दिया। इसको फिनिशिंग टचेज़ है, मतलब बस अब हो गया है, नेक्स्ट हो गया। वीडियो अच्छी लगी है, वीडियो को लाइक कर दें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में दिए हुए घंटे के निशान को दबाना ना भूलिएगा, ताकि मेरी हर नई आती हुई वीडियो आपके तक पहुंच जाए और आपकी मदद कर सकूं, वीडियोस के साथ आपकी मदद कर सकूं। मिलती है अगली वीडियो में, तब तक रखिए अपना बहुत ज़्यादा ख्याल। अल्लाह हाफ़िज़।